Hello children, how are you? I hope you all are doing good. Children, now we will read The Mole and the River Bank. The mole had been working very hard all the morning, spring, cleaning his little home. First with brooms, then with duster, then on ladders and steps and chairs, with a brush and a pail of whitewash, till he had dust in his throat and eyes, and splashes of whitewash all over his black fur, and an aching back and weary arms. जो मोल था वो बहुत हार्ड वर्क कर रहा था सुबह से लेकर के शाम तक, चाहे स्प्रिंग में जो है उसने क्लीनिंग करी अपने घर की, झाड़ू से, डस्टर से, सीढ़ी से, और जो भी उसके हाथ में था वाइट वॉश का जो पेल था, तब तक वो करता गया जब तक डस्ट जो है उसकी आईज और थ्रोट में नहीं चली गई, और जो वाइट वॉश के जो छींटे थे वो पूरे उसके ब्लैक फर के ऊपर नहीं आ गए, और उसकी जो बैक थी उसमें दर्द होने लगा था। तब तक वो ये सारा काम कर रहा था। स्प्रिंग वॉज मूविंग इन द एयर अबव एंड इन द अर्थ बिलो अराउंड हिम, penetrating even his dark and lonely little house with its spirit of divine discontent and longing. Penetrating means जो बहुत चुभने वाला होता है, और divine discontent and longing means, divine means भगवान की, और discontent असंतुष्टि, भगवान की मर्जी के खिलाफ और इच्छा के खिलाफ जो है जो स्प्रिंग था वो अभी भी जो है हवा में बह रहा था, और उसके जो हाउस था, जो उसका अलोन हाउस था वहाँ पर छोटा सा, उसमें भी जो है वो बहुत चुभन क्रिएट कर रहा था, उसको बहुत ज़्यादा परेशानी उससे हो रही थी। इट वॉज अ स्मॉल वंडर देन दैट ही सडनली फ्लंग डाउन हिज ब्रश ऑन द फ्लोर. He clashed for the steep little tunnel that led away from his home. He scraped and scratched busily with his little paws, muttering to himself, up we go, till at last pop. उसके बाद उसने क्या करा, जो जिस ब्रश से वो कर रहा था उस ब्रश को उसने नीचे गिरा दिया, और उसके बाद कहाँ को गया, जहाँ से एक छोटी सी टनल उसके घर से निकलती थी, और वहाँ जा कर के जो है वो अपने आप में बड़बड़ा रहा था कि अप वी गो टिल एट लास्ट पॉप. हिज स्नाउट केम आउट इनटू द सनलाइट. स्नाउट, nose. His snout came out into the sunlight, and he found himself rolling in the warm grass of great meadow. Meadow means जो ग्रीन ग्रासलैंड्स होते हैं जहाँ एनिमल्स वगैरह भी घास खाने के लिए जाते हैं, उसको बोलते हैं मीडोज. तो जो उसकी जो नोज थी वो सनलाइट में बाहर आ गई, और जब उसने अपने आप को देखा तो उसने क्या करा, जो ग्रीन ग्रास थे वहाँ मिडोज में, उस पर उसने अपने आप को रोल करना शुरू कर दिया ताकि उसको गर्माहट रहे. दिस इज फाइन, ही सेड टू हिमसेल्फ, दिस इज बेटर देन वाइट वॉशिंग. द सनशाइन struck hot on his fur, and soft breezes cooled his head. After the loneliness of the place he had lived in so long, the carol of happy birds fell on his dulled hearing almost like a shout. Carol, जो क्रिसमस के जो सॉन्ग्स होते हैं उनको कहते हैं कैरल. अब उसको यहाँ पे आकर के जो है उसको बड़ा अच्छा लग रहा था जब सनशाइन जो है उसके फर के ऊपर गिर रही थी, और जो उसको कूल ब्रीज थी जो वो उसके सिर के ऊपर से होके निकल रही थी, तो ये जगह उसको बहुत पसंद आई. जंपिंग ऑफ ऑल हिज 4 legs at once in the joy of living and the delight of spring without cleaning, he pursued his way across the meadows till he reached the hedge on the further side. अब जब उसने ये
ये सारा सीन देखा तो बड़ा खुश हो गया वो। खुशी में वो जंप करने लगा और उसके बाद जो है उसने क्या करा, वो वाइट वॉश को छोड़ करके वो उस मिडोज़ में चलना उसने शुरू करा, उसका पीछा करना शुरू किया और तब तक करता गया जब तक कि वो दूर कहीं हेजेस में नहीं पहुंच गया था। Hold up, said an elderly rabbit at the gap. 6 pence for the privilege of passing by the private road. He was bowled over in an instant by the impatient and contemptuous mole, who trotted along the side of the hedge, chaffing the other rabbits as they peeped hurriedly from their holes to see what the row was about. Onion sauce, he remarked jeeringly, and was gone before they could think of a thoroughly satisfactory reply. Then they all started grumbling at each other. How stupid you are! Why didn't you tell him? Well, why didn't you say? You might have reminded him. And so on in the usual way. But of course, it was then much too late, as is always the case. It all seemed too good to be true. अब जो रैबिट था उसने क्या कहा, उसको होल्ड करो, उसने उसको वहां पे रोक दिया। अब सारे के सारे जो है वहां पर उसके ऊपर गुस्सा कर रहे थे कि उसको ये बात तुमने पहले क्यों नहीं बोली, कितने स्टूपिड हो कि जब वो वहां से निकला तो उसको वहीं पर उस समय रोक देते, उसको रिमाइंड करवाते। अब सब इस चीज को आपस में बोले जा रहे थे। हिथर एंड थिथर थ्रू द मिडोज द मोल वॉक्ड अराउंड बिजली along the hedges, finding everywhere birds building nests, flowers budding, leaves thrusting, everything happy and progressive and occupied. He somehow could only feel how jolly it was to be idle. After all, the best part of a holiday is perhaps not so much to be resting yourself as to see all the other fellows busy working. अब यहाँ वहाँ जहाँ भी वो मिडोज़ में गया उसने क्या देखा कि सब जगह जो बर्ड्स हैं वो कोई अपना नेस्ट बना रही हैं, फ्लावर्स खिल रहे हैं, चारों तरफ जो है हर कोई खुश है और प्रोग्रेसिव है। अब उसको ये एहसास हुआ कि आइडल रहना अच्छी बात नहीं है। अगर हॉलीडे है तो आपको कुछ ना कुछ करना चाहिए, आपको रेस्ट नहीं करना चाहिए, इतना रेस्ट नहीं करना चाहिए, कुछ ना कुछ काम हमेशा अपने आप को बिजी रखना चाहिए। He thought his happiness was complete when suddenly he stood by the edge of a full-fed river. Never in his life had he seen a river before. The mole was fascinated by the side of the river he trotted, and when tired at last, he sat on the bank. अब जब वो नदी के किनारे से उसने चलना शुरू किया तो उसको बड़ा अच्छा लगा। वो ऐसी साइट उसने पहले नहीं देखी थी अपनी लाइफ में, उसे बड़ा अच्छा लगा। और जब वो थक गया था तो नदी के किनारे वो बैठ गया। As he sat on the grass and looked across the river, a dark hole in the banks opposite, just above the water edges, caught his eyes. Dreamily he thought, what a nice snug dwelling place it would make for an animal fond of a riverside residence, above flood level and remote from noise and dust. जब वो वहाँ बैठा हुआ था तो उसने क्या देखा, एक डार्क होल देखा। अब उसको वो जगह बड़ी अच्छी लगी। वो सपने देखने लगा कि ये एक अच्छा घर बन सकता है शहर से दूर, जहाँ कोई शोर शराबा नहीं होगा, जहाँ उसके ऊपर धूल मिट्टी नहीं आएगी, और यहाँ पर वो जो है आराम से उस जगह पर रह सकता है। As he gazed, something bright and small seemed to twinkle down in the heart of the hole. Gazed, gaze करना, घूरना, एक टक लगा के देखना। जैसे वो वहाँ देख रहा था उसे क्या लगा कि कुछ हार्ड और कुछ स्मॉल चीज उसको वहाँ होल में नजर आई। It vanished and then twinkled once more like tiny star.
Then as he looked, it winked at him and so declared itself to be an eye, and a small face began gradually to grow up round it like a frame round a picture. अब जब उसको दूर से उसने देखा तो कुछ उसको चमकती हुई चीज़ उसमें नजर आई, पहले गायब हुई और फिर दोबारा उसको वो चीज़ नजर आई। कुछ टाइम के बाद उसको ये एहसास हुआ कि धीरे धीरे वो चीज़ क्या हो रही है, वो राउंड राउंड शेप में जो है वो ग्रो हो रही है। अ ब्राउन लिटिल राउंड फेस with whiskers, small neat ears and thick silky hair. It was the water rat. Then the two animals stood and regarded each other cautiously. वो क्या था? Water rat. Hello mole, said the water rat. Hello rat, said the mole. मोल और रैट दोनों ने एक दूसरे को हेलो किया। Would you like to come over? said the water rat. Oh, it's all very well to talk, said the mole, rather pettishly, he being new to a river and riverside life and its ways. अब उसके लिए वो जो जगह थी वो क्या थी? नई जगह थी। The water rat said nothing but lightly stepped into a little boat which the mole had not observed. मोल ने जो बोट नहीं देखी थी, वाटर रैट जो है उसमें चला गया। It was painted blue outside and white within and was just the size for two animals. The water rat sculled smartly across and made fast. Then he held up his forepaw. Lean on that, the water rat said. Now then, step lively. The mole stepped down carefully and to his surprise found himself actually seated in the stern of the real boat. अब क्या हुआ, जो वाटर रैट था वो भी उसमें बोट में चला गया और मोल भी जो है केयरफुली उसने अपना पैर रखा और वहाँ पे जाकर के उसमें चला गया। This has been a wonderful day, said the mole. Do you know, I have never been in a boat before in all my life. अब ये उस मोल के लिए बहुत वंडरफुल डे था क्योंकि इससे पहले वो कभी भी उसमें नहीं बैठा था। What? cried the water rat, open mouthed. Never been in a well? What have you been doing then? उसको आश्चर्य हुआ कि अगर कभी नहीं आया तो अभी तक क्या कर रहा था वो। Is it so nice? asked the mole shyly as he leaned back in his seat and surveyed the cushions, the rowlocks and all the fascinating fittings and felt the boat sway lightly under him. जब वो उसमें बैठा, जो उसने पूरा देखा उसको बोट को, उसकी जो कुशन्स थे, जो रोलॉक्स थे, वो सब उसके लिए बहुत फैसिनेटिंग थे, तो उसको बड़ा अच्छा लग रहा था उसमें। Nice, it is the only thing, said the water rat solemnly, as he leaned forward for his stroke. Believe me, my young friend, there is nothing half so much worth doing as simply messing about in boats. Simply messing, he went on dreamily, messing about in boats, messing. अब उसको भी वाटर रैट को भी जो है वो जगह बहुत अच्छी लगती थी, तो उसने बड़े सीरियसली कहा, जब वो अपने आगे लीन किया उसने स्ट्रोक करने के लिए, तो उसने क्या कहा कि मुझ पर विश्वास करो, ये जगह जो है बहुत अच्छी है और इसमें जो है जब बोट में हम मेसिंग करते हैं तो ये बहुत अच्छा इन्जॉयमेंट हमारे लिए होता है। और बड़ी ड्रीमीली वो इस चीज़ को बार बार रिपीट कर रहा था कि मेसिंग अबाउट इन बोट्स, मेसिंग अबाउट इन बोट्स। लुक अहेड रैट, क्राइड द मोल सडनली। जब वो सपनों की दुनिया में चला गया था तो अचानक से मोल ने उसको क्या कहा, लुक अहेड, सामने देखो। इट वॉज टू लेट, द बोट स्ट्रक द बैंक फुल टाइट, द ड्रीमर, द जॉयस oarsman lay on his back at the bottom of the boat, his heels in the air. About in boats or with boats, the rat went on composedly, picking himself up with a pleasant laugh. Nothing seems really to matter. That's the charm of it. Whether you get away or whether you don't, whether you arrive at your destination or whether you reach somewhere else,
or whether you never get anywhere at all. You are always busy and you never do anything in particular. And when you have done it, there is always something else to do. And you can do it if you like. But you had much better not. अब उसने क्या कहा कि चाहे तुम दूर जाओ या ना जाओ, चाहे तुम पहुँचो डेस्टिनेशन में या ना पहुँचो, या कुछ करो या ना करो, और हो सकता है कि कुछ पर्टिकुलर तुमने जैसे कभी नहीं किया हो, और अगर तुमने उसे कर दिया हो तो हमेशा कुछ ना कुछ आगे करने के लिए नया रहता है. अगर तुम करना चाहो, तुम्हें पसंद हो, तो तुम उसे कर सकते हो. The mole wiggled his toes from sheer happiness, spread his chest with a sigh of full contentment, and leaned back blissfully into the soft cushions. What a day I am having, he said. अब मोल बड़ा खुश था. जो सॉफ्ट कुशन में जो बैठा हुआ था, बड़ा उसको उस दिन जो है सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिल रहा था कि आज का दिन उसका बहुत अच्छा गया, बहुत ब्लिसफुल डे उसके लिए वो था. यू माइट थिंक आई एम वेरी रूड, बट ऑल दिस इज सो न्यू टू मी, सेड द मोल. सो दिस इज अ रिवर. जब उसने क्या कहा कि तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं रूड हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है, ये मेरे लिए सब कुछ नया है, और इसलिए ये एक रिवर है. द रिवर करेक्टेड द वाटर रैट. तो वाटर रैट ने करेक्ट करते हुए क्या कहा? द रिवर. एंड यू रियली लिव बाय द रिवर, बट अ जॉली लाइफ. और उस रिवर के साइड में तुम रहते हो, सचमुच तुम्हारी लाइफ बहुत जॉयफुल है, बहुत जॉली लाइफ तुम स्पेंड करते हो. बाय इट एंड विद इट एंड ऑन इट एंड इन इट, सेड द वाटर रैट. इट्स ब्रदर एंड सिस्टर टू मी, and aunts and company and food and drink and naturally washing. It's my word and I don't want any other. क्या कहा उसने? ये मेरे लिए सब कुछ है. ये जो जगह है ये मेरे लिए मेरे ब्रदर की तरह से है, सिस्टर की तरह से है, आंट्स की तरह से है, कंपनी की तरह से है, एंड इन शॉर्ट ये मेरा क्या है? होल वर्ल्ड है, पूरी दुनिया है, और मैं इसको नहीं छोड़ना चाहता. बट is not it a bit dull at times? The mole ventured to ask. अब मोल ने जो है उसको क्या पूछने की हिम्मत करी कि क्या कभी कभी ये डल नहीं होता है? Just you and the river and no one else to pass a word with. कि हर समय हम रिवर में हैं, पानी है, कोई भी ऐसा नहीं है कि जिसके साथ हम कुछ बात कर सकें, कुछ शेयर कर सकें. यू आर न्यू टू इट एंड ऑफ कोर्स यू डोंट नो, सेड द वाटर रैट. द बैंक इज सो क्राउडेड नाउअडेज. इट इज नॉट व्हाट इज यूज्ड टू बी एट ऑल. अदर किंगफिशर्स, मूरन्स, ऑल ऑफ देम ऑल अलोंग. तुम यहाँ पे नए हो इसलिए तुम्हें नहीं पता कि यहाँ पर क्या होता है. कभी कभी बहुत भीड़ होती है, बहुत लोग होते हैं, किंगफिशर्स होते हैं. What lies over there? asked the mole, waving a paw towards a background of woodland. That's just the wildwood, said the water rat shortly. We don't go there very much. वो क्या था? वाइल्ड वुड था, जहाँ वो ज़्यादा नहीं जाया करता था. And beyond the wildwood, he asked. Beyond the wildwood comes the wide world, said the water rat. Now then, here is our backwater at last. I think we are in time for lunch. अब वो वहाँ पे लंच टाइम में पहुँच गए थे. The mole never heard a word the rat was saying. Absorbed in the new life, he was entering upon enjoying the sparkle, the ripple, the scent and the sounds and the sunlight. He trailed a paw in the water and dreamed a long waking dream. मोल ने जो है ऐसा कभी भी नहीं देखा था, कभी भी नहीं उसने सुना था. वो लाइफ उसको बहुत पसंद आ रही थी. वो जो वहाँ जो स्पार्कल्स थे, जो रिपल था, जो सेंट था और जो सनलाइट का साउंड था, वो उसको बहुत एंजॉय कर रहा था.
और उसने जो है अपने पाँव वहाँ पानी में डाल करके वो ड्रीम लैंड में चला गया था। उसके बारे में, उस दुनिया के बारे में वो सपने देख रहा था। तो देखा बच्चों किस तरीके से जो है मोल और रैट ने आपस में एक दूसरे के साथ अपने फीलिंग्स को शेयर किया। आई होप यू हैव एंजॉयड इट। नाउ इट्स टाइम टू रिवाइज। यू कैन रिवाइज इट।